ऐसे व्यक्ति जिनका इम्यून सिस्टम कमजोर होता है, उन्हें बदलते हुए मौसम की सबसे बड़ी समस्या सर्दी, खांसी और जुकाम का सामना करना पड़ता है। गले में दर्द और फ्लू की समस्या भी इसी दौरान अधिकतर लोगों को अपना शिकार बनाती है। ऐसे में कुछ घरेलू नुस्खे हैं जिनकी सहायता से आप ऐसी समस्याओं को आसानी से दूर कर सकते हैं। आयुर्वेदिक होम रेमेडीज के इस वीडियो में हम उन्हीं में से 11 रामबाण घरेलू नुस्खों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आइए जानते हैं कि सर्दी जुकाम के क्या क्या लक्षण होते हैं। गले में खराश, आवाज का बैठना, खांसी, हल्का बुखार, कान में दर्द, सर में दर्द, बार बार छींक आना, बंद नाक, लाल और भरी हुई गीली आंखें, नाक से बलगम निकलना, भूख में कमी, शारीरिक थकान आदि सर्दी जुकाम के लक्षण होते हैं और इनका सबसे बड़ा कारण होता है बदलता हुआ मौसम। इसके अलावा बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण भी सर्दी जुकाम का सामना करना पड़ सकता है। आइए दोस्तों, अब आपको सर्दी, खांसी और जुकाम के कुछ घरेलू नुस्खे, इलाज के बारे में जानकारी देते हैं। दोस्तों, भारतीय रसोई में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी, जुकाम और सर्दी छोटी मोटी बीमारियों को घर पर ही आसानी से ठीक किया जा सकता है। उनमें से सबसे पहला है गर्म पानी। जी हाँ, गर्म पानी का रोजाना सेवन कई बीमारियों को दूर रखने और ठीक करने में सहायक होता है। बदलते मौसम के साथ आने वाली सर्दी, खांसी और जुकाम को दूर करने में गर्म पानी रामबाण घरेलू नुस्खा है। गर्म पानी शरीर के अंदर जमा कफ और अन्य टॉक्सिन्स को शरीर से बाहर निकाल देता है। इसलिए न सिर्फ बदलते मौसम में बल्कि हो सके तो पूरी सर्दियां गर्म पानी का ही सेवन करें। ज्यादा गर्म नहीं, गुनगुना पानी। दूसरा है मोटी इलायची का काढ़ा। दोस्तों, यह नुस्खा एक बहुत ही पुराना और असरकारक उपचार है जिसे हम आज भी अपने घर पर इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए आपको एक मोटी काली इलायची लेकर 1 कप पानी में उबालना है और तब तक उबालना है जब तक कि वह उबल कर 1/4 कप न बचे। उसके बाद इस काढ़े में स्वादानुसार थोड़ी सी चीनी मिलाकर इसे ठंडा होने पर रात को सोने से पहले पीकर सो जाए। सुबह तक सर्दी, खांसी और जुकाम छूमंतर हो जाएंगे। ध्यान रखिए कि मोटी इलायची की तासीर काफी गर्म होती है, इसलिए इस काढ़े को ठंडा करके ही पिए और इसको पीने के बाद कुछ भी न खाएं न पिए। तीसरा घरेलू इलाज है शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। 1 चम्मच शहद में 1 चुटकी भर इलायची पाउडर और नींबू के रस की बूंदें मिलाकर एक मिश्रण तैयार कर लीजिए। इस मिश्रण का दिन में 3 बार सेवन करने से खांसी, जुकाम से काफी राहत मिलती है। ध्यान रखें कि इस मिश्रण को लेने के आधे घंटे तक कुछ भी न खाएं न पिए। चौथा घरेलू नुस्खा है हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध सर्दियों में शरीर की इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के लिए कारगर औषधि है। उसका कारण है इसके एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटीऑक्सीडेंट गुण, जो बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, कीटाणु और ठंड से हमारी रक्षा करते हैं। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। इसी कारण नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोजाना हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। रात को सोने से पहले इसे पीने से सर्दी, खांसी और जुकाम में तेजी से आराम मिलता है। 5वां घरेलू नुस्खा है गर्म पानी और सेंधा नमक के गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर सेंधा नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी, जुकाम में काफी राहत मिलती है। इससे गले में कंजेशन दूर करने में सहायता मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह नुस्खा भी काफी पुराना है, लेकिन इस नुस्खे को करने के बाद कुछ सावधानी बरतनी जरूरी होती है, अदरवाइज काम बनने की बजाय बिगड़ जाता है। इसके ध्यान रखें कि गर्म पानी से गरारे करने के बाद कम से कम 15-20 मिनट तक गले, मुंह और नाक, जहां से भी गले में हवा जाती है, उन छेदों को अच्छे से ढककर रखें, नहीं तो खांसी, जुकाम में आराम आने के बजाय नुकसान भी हो सकता है। छठा घरेलू नुस्खा है शहद और ब्रांडी। ब्रांडी तो पहले ही शरीर को गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफी असर होगा। सर्दी, खांसी और जुकाम से लड़ने के लिए आप शहद और ब्रांडी के मिश्रण का भी प्रयोग कर सकते हैं। शहद में कफ से लड़ने के प्राकृतिक गुण मौजूद होते हैं, इसलिए इस मिश्रण का प्रभाव काफी असरकारक होता है। इस मिश्रण से आप आसानी से सर्दी, खांसी और जुकाम से निपट सकते हैं। 7वां घरेलू नुस्खा है तुलसी, अदरक और काली मिर्च की चाय। सर्दी, खांसी और जुकाम को दूर करने के लिए अदरक, तुलसी और काली मिर्च को मिलाकर एक काढ़ा या चाय तैयार कर लीजिए और उसका सेवन कीजिए। यह तीनों आयुर्वेद की सबसे प्रभावी औषधियों में से है। इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी बैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट गुण इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करके सर्दी, खांसी और जुकाम को दूर करने में मदद करते हैं। इसके सेवन से सर्दी, खांसी और जुकाम में काफी राहत मिलती है।
8वां नुस्खा है भुना हुआ लहसुन। इसके लिए आपको करना क्या है, लहसुन को लेकर उसे घी में भून लो और गरम गरम ही खा लो। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। ठंड के मौसम में देसी घी में भुना हुआ लहसुन सर्दी, खांसी और जुकाम को दूर करने में बहुत ही प्रभावशाली घरेलू नुस्खा है। इसके लिए आपको लहसुन की कुछ कलियों को देसी घी में तब तक भूनना है जब तक कि उनका रंग हल्का भूरा न हो जाए। फिर भुने हुए लहसुन को बाहर निकालकर तब तक रखें जब तक लहसुन उतना गर्म न रह जाए कि आप उसे आसानी से चबाकर खा सके। भुना हुआ लहसुन खाने में थोड़ा कड़वा लग सकता है लेकिन ठंड के मौसम में सर्दी, खांसी और जुकाम को दूर करने में यह नुस्खा बहुत ही कारगर होता है। 9वां नुस्खा है गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए गेहूं की भूसी का उपयोग भी लाभदायक होता है। थोड़ी सी गेहूं की भूसी, 4-5 लौंग और थोड़ा सा सेंधा नमक लेकर 2 कप पानी में मिलाकर इसका काढ़ा बनाएं। जब यह काढ़ा उबल के 1 कप रह जाए तब इसे गुनगुना होने पर पिए। इसे पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। 10वां घरेलू नुस्खा है आंवला। आंवले को आयुर्वेद में श्रेष्ठ स्थान प्राप्त हुआ है। आंवला त्रिदोषनाशक यानी वात, पित्त और कफ के दोषों का नाश करने वाला होता है। आंवले में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है और यही कारण है कि यह आपके स्वास्थ्य के लिए काफी अच्छा होता है। आंवला शरीर में खून के संचार को बेहतर करता है। इसके साथ साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने में सहायक होते हैं। 11वां घरेलू नुस्खा है अलसी। अलसी का पानी पीने से सांस की बीमारियों और खांसी जैसे मौसमी बीमारियों में आराम मिलता है। रात को 2 चम्मच अलसी के बीजों को 1 कप पानी में भिगोकर रख दें। सुबह इस पानी को छानकर पी लें। इससे दमे के मरीजों को भी फायदा होता है। अलसी के बीजों को तब तक उबालें जब तक यह फूलकर मोटे न हो जाए। फिर उसमें नींबू का रस और शहद मिलाकर इसका सेवन कीजिए। जुकाम और खांसी में आराम मिलेगा। अलसी को लेने का दूसरा तरीका है कि इसके बीजों को तब तक उबालें जब तक कि वे फूलकर मोटे न हो जाए। फिर इसमें नींबू का रस और शहद मिलाकर इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी में आराम मिलेगा। इसके साथ ही आप अलसी को भूनकर शहद के साथ भी चाट सकते हैं। इससे खांसी दूर करने में सहायता मिलती है। दोस्तों, यहाँ कुछ छोटे मोटे सवाल उठ के हमारे सामने आते हैं, जैसे सर्दी से कैसे छुटकारा पाए। सर्दी जुकाम में रामबाण 11 घरेलू नुस्खे जो आपकी सर्दी जुकाम से राहत पाने में तेजी से मदद कर सकते हैं, उनकी जानकारी हमने इस वीडियो में दी है। आप इसे पूरा देखिए, आपको उसकी जानकारी मिल जाएगी। दूसरा सवाल उठ के यह आता है कि सर्दी और खांसी होने पर क्या खाना चाहिए। तो दोस्त, ऐसे सभी फल और सब्जियां जो विटामिन सी से भरपूर होती हैं, वह इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाती हैं, जिससे कि सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियों को रोकने में सहायता मिलती है। अगला क्वेश्चन ये उठ के आता है कि छोटे बच्चों को खांसी जुकाम होने पर कैसे ठीक किया जाए। तो दोस्तों, बचपन में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज हल्दी वाला दूध देती थी। रात को सोने से पहले इसे पीने से सर्दी, खांसी और जुकाम में तेजी से आराम मिलता है। लेकिन बहुत छोटे बच्चों को देने से पहले अपने हेल्थ एडवाइजर या डॉक्टर से परामर्श अवश्य कीजिए। दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी पसंद आती है, उपयोगी लगती है, तो कृपया इसे अन्य लोगों के साथ भी शेयर कीजिए। धन्यवाद।